हाँ दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे कैसे खेलते हैं एरोप्लेन एयरबस A380। चलिए आइए इंजन ऑन करते हैं। देखिए इंजन आपको ऑन करने हैं तो ये दो बटन है, इसे दबा दीजिए। तो अब ये ऑन हो चुकी है। तो अब ऊपर जाइए, सबको ऑन कर दीजिए। जब सब चीज ऑन हो गई हो सब चीज हो गई हो तो ये देख रहे हैं ऑफ किनारे में, सबसे किनारे ब्रेक के बगल में आप इसे दबा दीजिए। अब ये ऑन हो चुकी है। देखिए प्लेन पीछे हो रही है। हाँ तो दोस्तों, अब जाइए आप अपने केबिन में। उसके बाद इसे हल्का सा आगे बढ़ाइए और ले चलिए इसे उस एरो के पास। तो ये प्लेन अभी जा रही है। हाँ तो इसका फ्लैश नीचे गिर गया। तो हम लोग शुरू करते हैं अपना फ्लाइट। एंजॉय योर फ्लाइट। इंजन स्टार्ट हो चुकी है। अब ये ऊपर जाएगी फ्लाइट है।
आपको अगर पीछे से देखने तो आप देख सकते हैं। आप दोस्तों प्लेन देखिए, फ्लाइट का मजा लीजिए, देखिए प्लेन कैसे आसमान में उड़ रही है। और जो स्टॉल दिखा रहे हैं ना, वो मतलब कि वो गड़बड़ी थी। दोस्तों देखिए कैसे आसमान में उड़ रही है। इसके फ्लाइट में मजे आ रहे होंगे।